लाहौर जाते हुए 10 मिनट का स्टॉप आता है तो गाड़ी यहाँ पे रुक चुकी है। तो यहाँ बाहर का मौसम देखते हैं, यहाँ कितना प्यारा मौसम है। और लाहौर वाली साइड पे तो रास्ते में दोस्तों काफ़ी बारिश भी हुई है और इस साइड पे काफ़ी प्यारा मौसम है। ऊपर देखें बादल भी हैं हल्के हल्के। और ये वाली हमारी गाड़ी है और माशाल्लाह से यहाँ मौसम बहुत अच्छा है। हमारी तरफ तो बहुत ज़्यादा शदीद गर्मी और हबस है, लेकिन जैसे मैं लाहौर वाली साइड पे आया हूँ तो यहाँ पे काफ़ी बारिश भी हो रही है और काफ़ी ठंडा मौसम है, काफ़ी अच्छा मौसम है। और चलें टाइम हो गया, अब वापस गाड़ी में बैठते हैं हम।